हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल होम्यो क्लिनिक एट होम। आज हम लोग एक और नई बीमारी हुपिंग कफ के बारे में जानेंगे, जिसे हिंदी में कुकुर खांसी कहा जाता है। तो इससे पहले कि हम लोग कुकुर खांसी के बारे में जानें, उसका कारण जानें और उसके मेडिसिन्स के बारे में जानें, उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबा लें। हुपिंग कफ यानी कुकुर खांसी का दूसरा नाम परटूसिस भी है। प्रायः यह 2 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को ही हुआ करती है, लेकिन अगर इसका आक्रमण बहुआयामी यानी एपिडेमिक हो तो यह 8 साल तक के उम्र के लोगों को भी हो जाया करती है। 3 स्टेज ऑफ हुपिंग कफ यानी हुपिंग कफ के 3 अवस्थाएं होती हैं। प्रथम अवस्था है कैट्राल, दूसरी अवस्था है कन्वल्सिव और तीसरी अवस्था है क्रिटिकल। पहली अवस्था में पहले सर्दी और उसके बाद खांसी और फिर बुखार आता है। हुपिंग कफ में कफ नहीं निकलता, सर्दी और खांसी धीरे धीरे ज्वर ख़त्म हो जाते हैं और कफ गाढ़ा और लसदार हो जाता है। दूसरी अवस्था कन्वल्सिव स्टेज में खांसी 8-10 दिनों तक रहने के बाद आक्षेपिक खांसी के रूप में बदल जाता है। यह बहुत कष्टकारी है और इसमें लंबे लंबे खांसी के दौरे आते हैं, दम घुटने लगता है और चेहरे और मुंह लाल हो जाते हैं। नाक मुंह से कफ निकलता है और रोगी खांसते खांसते उल्टी कर देता है। खांसी में एक तरह का हुप शब्द होता है और इसीलिए शायद इसका नाम हुपिंग कफ रखा गया है। और तीसरी और अंतिम अवस्था है क्रिटिकल स्टेज। इस अवस्था में धीरे धीरे खांसी कम होने लगती है और कष्ट भी धीरे धीरे घटने लगता है। प्रवीण चिकित्सकों का कहना है कि इस रोग के आक्रमण में 6 सप्ताह, बीमारी बने रहने में 6 सप्ताह और इसे दूर होने में 6 सप्ताह यानी कुल 18 सप्ताह का ये एक तरह का दौरा होता है। अब हम जानेंगे इसके कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स, क्योंकि कुकुर खांसी होम्योपैथिक से बहुत जल्द ठीक हो जाता है। इसकी पहली दवा है परटूसिन। यह रोग के समय को कट कर देता है और साथ ही रोग का आक्रमण भी कमज़ोर कर देता है, जिससे रोगी आरोग्य हो जाता है। इसलिए परटूसिन 200 पोटेंसी 2 बूंद हर 2 दिन बीच करके सुबह खाली पेट में लें। दूसरी दवा है ड्रोसेरा 30। केवल 2 खुराक दें, सुबह और शाम। इससे जो लंबे दौर तक खांसी का दौरा चलता है उसे यह कट करता है और साथ ही चेहरे पर भयानक होने वाली पीड़ा को भी नष्ट करता है। तो इसे लें, ये अवश्य फ़ायदा करता है। लगातार खांसते खांसते उल्टी हो जाना, बेचैनी, साथ ही पूरा चेहरा लाल, अगर इस तरह के सिम्टम मिलें तो बेलाडोना 200 हर 2 दिन बीच करके 2 बूंद सुबह खाली पेट में लें। लगातार खांसी सोने नहीं देता। खांसी का तेज इतना आक्रमण होता है कि रोगी अपने दोनों हाथों से छाती को पकड़कर उठकर बैठ जाता है। तो ऐसी स्थिति में आप हायोसियामस 30 दिन भर में 3 बार 2-2 बूंद की मात्रा में लें। रोग की तीसरी अवस्था में खांसी ढीला हो जाए, घड़-घड़ करे
स्टेथोस्कोप लगाने के बाद घर घर रौंकाई की तरह आवाज़ हो तो आप एंटीमार्स 30 दिन भर में 3 बार 2-2 बूंद की मात्रा में लें। खांसते खांसते बेचैनी, काफ़ी अकबकाहट, सर दर्द, लगातार खांसी, बेचैनी, इस तरह के अगर सिम्टम हो तो आर्सेनिक 30 दिन भर में 2-2 बूंद 3 बार लें, ये निश्चित रूप से फ़ायदा करेगा। खांसते खांसते दम फूल जाए, उल्टी हो जाए, मिचली हो और लगातार खांसी रहे तो इपिकॉक 200 2 खुराक रोज़ सुबह और शाम लें, इससे हुपिंग कफ क्योर हो जाएगा। तो ये थी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो मैंने आपको बताया। और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा लें, साथ ही लाइक और शेयर अवश्य करें। और अगर कोई और दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। थैंक्स।